हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। मैं तो बिल्कुल ठीक नहीं हूँ। मुझे 2 दिन से कफ और कोल्ड हो रखा है और मैंने डॉक्टर को भी दिखाया। डॉक्टर ने दवाइयों के साथ मुझे गरम गरम चीज़ें खाने को बोला है। मैंने सोचा मम्मा से कुछ ऐसा बनवाया जाए जो गरम भी हो और टेस्टी भी हो। मेरी मम्मा ने बोला मेरी मम्मा मेरे लिए टमाटो सूप बनाएंगी और टमाटो सूप बनाने के लिए मेरी मम्मा ने टमाटो को काटा और उसके साथ मेरी मम्मा ने डाली थोड़ी काली मिर्च, थोड़ी लहसुन और थोड़ी अदरक और इन सबको सौटी करके मम्मा ने इन सबको पीस दिया। और पीसने के बाद मम्मा ने उसे छाना और फिर दोबारा से गरम कर दिया और एक बॉईल आने के बाद मेरा सूप रेडी। मम्मा ने इसे बाउल में ट्रांसफर किया और मेरे लिए इसे जल्दी से लाई। पीने के बाद तो मैंने इसे टेस्ट किया और ये बहुत अच्छा था। फ्रेंड्स, आपको कोल्ड में क्या पीना पसंद है मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना।